Audio Jungle. तो दोस्तों यही है MI का 699 रुपीज़ का ईयरफोन। आप लोग देख सकते हैं इसका बॉक्स कैसा है। इसके ऊपर जो MRP लिखा है वो है 999 रुपीज़, लेकिन ये mi.com में 699 में मिल जाता है। ये कुछ डिटेल्स लिखा हुआ है इस ईयरफोन के बारे में। ये मेड इन चाइना है। खोलने के बाद आप लोग देख सकते हैं सबसे ऊपर आएगा आप लोगों का हेडफोन। हेडफोन को निकाल लेते हैं फिर। ये रहा आप लोगों का हेडफोन। इसका हेडफोन का जो लुक्स है वो कुछ मेटालिक टाइप का है, मेटालिक ब्लैक। जो 3.5 mm पॉइंट है वो गोल्डन प्लेटेड है, और इसका जो वायर है वो थोड़ा सा अलग है अदर MI हेडफोन से, जो 499 या फिर 399 वाला है उससे थोड़ा अलग है। ये प्लास्टिक बहुत टाइट है। तो अभी ये प्लास्टिक खोलने के बाद आप लोग देख सकते हैं हेडफोन दिखता कैसा है। यहाँ पर 3 बटन है, वॉल्यूम प्लस माइनस का और म्यूजिक प्ले पॉज का। जो तार दिया गया हुआ है हेडफोन के साथ बहुत ही बड़ा है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा यूज करने में। और ये आप लोगों का 3.5 mm जैक का पॉइंट है, एल शेप्ड पॉइंट है। ये आसानी से खराब भी नहीं होगा। इसके अलावा आप लोगों को बॉक्स के अंदर मिल जाएगा इसका गाइड बुक, आप लोगों को कैसे ये यूज़ करना है। वहाँ पर वॉल्यूम बटन्स के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है कि आप इसके बटन्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसके अंदर 2 एक्स्ट्रा ईयरबड्स भी दिया हुआ है, लार्ज और मीडियम साइज का। अगर आप चाहें तो आपको वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं 2 एक्स्ट्रा ईयरबड्स हैं उसके अंदर। कॉल क्वालिटी बहुत अच्छा है, साउंड क्वालिटी भी अच्छा है। मैं हेडफोन से कॉल कर चेक करके देखा हूँ, माइक्रोफोन अच्छा काम कर रहा है, बटन्स भी अच्छे काम कर रहे हैं, साउंड क्वालिटी भी अच्छा है। इसका जो बेस है वो थोड़ा सा ज़्यादा है और जो ट्रेबल है वो थोड़ा सा लोअर साइड में है, लेकिन साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है उसका प्राइस के लिए। तो आप ये हेडफोन आसानी से खरीद सकते हैं। सिर्फ आप लोगों को इतना चीज़ बोल सकते हो कि इसका बेस थोड़ा हायर साइड में है और ट्रेबल थोड़ा लोअर साइड में। यही था इस हेडफोन का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।